दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वालों कि अगर आपके फोन पे कोई इनकमिंग कॉल आ रहा है लेकिन उसकी रिंगटोन की साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है, या आप अपने मोबाइल में किसी तरह का म्यूजिक प्ले कर रहे हैं और आपको किसी भी तरह का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपके भी साथ ये प्रॉब्लम है कि आपके फोन में आपको रिंगटोन वगैरह का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके भी फोन में किसी तरह की साउंड प्रॉब्लम आ रही है, आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, या फिर आपके फोन में कोई इनकमिंग कॉल आ रहा है उसकी रिंगटोन आपको सुनाई नहीं दे रही है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो चलिए वन बाय वन करके सभी स्टेप मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहला काम तो आपको करना है कि आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लिया है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड आ जाना है। अब नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन। अगर आप किसी और कंपनी का फोन यूज करते हैं तो आपको यहाँ पे ओनली साउंड के नाम से भी ऑप्शन देखने को मिल सकता है। तो आपको सिंपली साउंड या साउंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन में चले जाना है। जैसे आप इसमें जाएंगे तो नीचे की साइड आपको 3 या 4 वॉल्यूम के बटन देखने को मिलेंगे, तो आपको यहाँ पे देख लेना है ये आपके फुल होने चाहिए। अगर आपका वॉल्यूम यहाँ पे इस तरह से कम है तो आपको इसको इस तरह से फुल कर देना है। अगर आपका वॉल्यूम यहाँ पे कम है तो आपको इस तरह से इसको फुल कर देना है। बाद आपको चेक करके देख लेना है कि आपकी साउंड की प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हुई या नहीं। अगर आपके सारे वॉल्यूम यहाँ पे ऑटोमेटिक फुल पे है, आपने उसको फुल कर दिया फिर भी आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, सेकंड स्टेप आपको फॉलो करना है कि जो आपके वॉल्यूम बटन है इसके जस्ट ऊपर आप देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है साइलेंट और डीएनडी का। आपको इसको यहाँ पे चेक कर लेना है कि इस तरह से टर्न ऑफ होना चाहिए। चलिए मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेगुलर पे सिलेक्ट है, लेकिन गलती से अगर आपका साइलेंट या डीएनडी पे सिलेक्ट हो जाएगा तो आपके फोन में आपको साउंड की प्रॉब्लम आएगी, फिर चाहे आपके वॉल्यूम फुल हो या ना हो, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसलिए आपको यहाँ पे चेक कर लेना, अगर आपका गलती से साइलेंट या डीएनडी पे हो गया तो आपको यहाँ पे इसको रेगुलर पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से इसको बैक ले लेना है। बस दोस्तों आपका यहाँ का सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें और बता देता हूँ। तो जैसे उसके लिए आप यहाँ पे अपने कंट्रोल सेंटर पे आएंगे, तो कभी कभी क्या होता है दोस्तों कि अगर हम अपने कंट्रोल सेंटर में आते हैं तो गलती से कहीं पर हमारी फिंगर टच हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं साइलेंट का आइकन होता है, अगर इस पे हमारी फिंगर टच हो गई गलती से तो भी हमारे फोन में रिंगटोन वगैरह का साउंड यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो आपको अपने कंट्रोल सेंटर में आके इसको भी चेक कर लेना है। सेकंड ऑप्शन हमारा इसी कंट्रोल सेंटर में होता है नीचे की साइड। जैसे कि मैंने आपको अंदर दिखाया साइलेंट और डीएनडी के 2 बटन आपको देखने को मिल रहे थे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही डीएनडी का बटन आपको देखने को मिल रहा है। अगर गलती से आपकी फिंगर यहाँ पे टच हो जाएगी तब भी आपके मोबाइल में किसी तरह का साउंड नहीं आएगा, लेकिन अगर ये टच हो जाएगी तो इसकी पहचान आप इजिली कर सकते हैं। ऊपर की साइड आप देखिए नोटिफिकेशन बार में आपको एक चांद जैसा आइकन देखने को मिल रहा है। अगर आपके यहाँ पे चांद जैसा आइकन देखने को आपको मिलता है तो आप समझ जाइए कि आपका डीएनडी वाला बटन यहाँ पे एनेबल हो चुका है। तो सिंपली आप इसको ऐसे इस तरह से डिसेबल कर दीजिए तो आपकी साउंड की प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। बताओ तो ये सारी स्टेप जैसे आप फॉलो करेंगे तो आपके फोन में रिंगटोन की साउंड सुनाई देना स्टार्ट कर देगा। लेकिन अगर ये सारे स्टेप आपने फॉलो कर लिए हैं उसके बाद भी आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आपको ना तो रिंगटोन का साउंड सुनाई दे रहा है ना ही आपको किसी भी तरह का मीडिया वगैरह का साउंड सुनाई दे रहा है, इसका मतलब यह दोस्तों कि ये कोई सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम नहीं है। आपके फोन का जो स्पीकर होता है वो डैमेज हो चुका है, खराब हो चुका है, उसको आपको सर्विस सेंटर जाके या किसी मोबाइल शॉप पे जाके उसको चेंज कराना होगा और इसके बाद आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों अगर आपके भी फोन में किसी भी तरह की साउंड प्रॉब्लम आपको आ रही है, रिंगटोन वगैरह की आवाज आपको सुनाई नहीं दे रही है, तो इस स्टेप्स को फॉलो करके आप अपनी इस प्रॉब्लम को बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।